UTS is a public university of technology defined by their support for the economic, social, and cultural prosperity of their communities. They are measured by the success of their students, staff, partners, and committed to research, innovation, and the dissemination of knowledge of public value. They are and always will be an inclusive university. And in this video, we will explain all the salient features of University of Technology Sydney. My name is Junaid Suhail, and along with me is Mr. Azim Qasim, and we welcome you all to Edify Group of Companies. السلام علیکم، نمستے، آداب، ست سری اکال۔ آج کی اس ویڈیو میں ہم آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں، اور آج کی ویڈیو ہے یونیورسٹی آف ٹیکنالوجی سڈنی۔ جیسا کہ آپ لوگ جانتے ہیں، ہم نے آسٹریلیا کے اوپر سیزن شروع کیا ہے، جہاں پہ ہم رینکنگ وائز یونیورسٹیز کے بارے میں بتاتے ہیں، یونیورسٹیز کا کیا کیا کرائٹیریا ہے، ایڈمیشن کس طرح سے آپ لے سکتے ہیں، انٹیکس کون کون سی ہیں، اسکالرشپس، اور ہر چیز ہم آپ کو اس سیریز کے اندر بتا رہے ہیں۔ اور جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ ایڈیفائی گروپ آف کمپنیز پاکستان کے ایک بہت بڑا ادارہ ہے، جو کہ آپ کو لیٹسٹ انفارمیشن دیتا ہے ریگارڈنگ اسٹڈی ویزاز اینڈ امیگریشن اینڈ آل دا اسٹف ریلیٹنگ ٹو دیٹ۔ تو آج کی ویڈیو ہے ہماری یونیورسٹی آف ٹیکنالوجی سڈنی کے اوپر۔ جی تو عظیم صاحب، سب سے پہلے تو یہ بتائیے گا کہ یونیورسٹی آف ٹیکنالوجی سڈنی کا انٹروڈکشن کیا ہے۔ جنید، یونیورسٹی آف ٹیکنالوجی سڈنی، جس کو ہم یو ٹی ایس کہتے ہیں، اور یو ٹی ایس کے نام سے کافی فیمس ہے پاکستان کے اندر اور انڈیا کے اندر بھی۔ بیسیکلی اس کا اگر ہم اوریجن دیکھیں تو یہ 1800 میں جا کے ہمیں ملتا ہے، لیکن اوریجنلی یہ یونیورسٹی ہے، یہ پبلک ریسرچ یونیورسٹی ہے، جو کہ اٹ واز فاؤنڈیڈ ان 1988 میں یونیورسٹی جو ہے نا یہ کہتے ہیں بنی تھی۔ اور اس لیے اس یونیورسٹی کو یہ اعزاز بھی حاصل ہے کہ انڈر اونلی 50 اس کی جو ہے نا، اگر ہم ایج دیکھیں تو یہ صرف 50 سال کی یونیورسٹی ہے، اور اس کے باوجود کہ یہ اتنی ینگ یونیورسٹی ہے، لیکن اس نے اپنا بہت نام بنایا ہے۔ اور جو کیو ایس کی رینکنگ آتی ہے ایک ٹاپ 50 یونیورسٹیز انڈر 50 میں، یہ نمبر 1 پہ رہی ہے 2016 سے لے کے 2019 تک۔ اور پبلک ریسرچ یونیورسٹی ہے یہ، اور سڈنی کے اندر ہے، جو کہ کیپٹل ہے اس کا نیو ساؤتھ ویلز کا، جو کہ ایک اسٹیٹ ہے وہاں پہ آسٹریلیا میں۔ اور آلموسٹ اس کے اندر 46,000 اسٹوڈنٹس اس وقت انرولڈ ہیں، جس میں سے تقریباً 36,000 جو ہیں وہ انڈر گریڈ کے ہیں، اور تقریباً 11,000 سے 12,000 جو ہیں نا وہ ماسٹرز کے، یعنی کہ پوسٹ گریڈ کے اسٹوڈنٹس ہیں۔ جن سب بات ہے اس کی لوکیشن کی اور کیمپسز کی، تو یہ کہاں پہ سچویٹڈ ہے اور اس کے کتنے کیمپسز ہیں؟ جنہیں جیسا کہ میں نے پہلے بتایا آپ کو کہ یہ نیو ساؤتھ ویلز، جو کہ اسٹیٹ ہے ایک سڈنی کی، وہاں پر یہ یونیورسٹی ہے اور سڈنی کے اندر، اور اس کی جو لوکیشن ہے وہ بڑی پرائم لوکیشن ہے۔ یہ بیسیکلی سی بی ڈی، جو کہ جس کو ہم سینٹرل بزنس ڈسٹرکٹ بولتے ہیں آسٹریلیا کے اندر، جو کہ سٹی سینٹر ہوتا ہے آسٹریلیا کا، کسی بھی کنٹری کا، تو وہاں پر یہ یونیورسٹی ہے۔ اور اس کے تقریباً وہاں پر جو اولڈ کیمپس ہیں وہ تقریباً 3 اس کے اولڈ کیمپس ہیں، اب 2 انہوں نے بالکل نئے جو ہے نا وہ بنائے ہیں، اسٹیبلش کیے ہیں اس کے 2 نئے کیمپس۔ وہ جو ہیں جو نئے کیمپس ہیں وہ ذرا تھوڑا سا سی بی ڈی سے دور ہیں، جو اس کے مین کیمپس ہیں جو سی بی ڈی کے اندر ہے، اس میں ہے مارکیٹ کیمپس ہے، براڈ وے ہے اور بلیک فرائز۔ اس کے علاوہ یہ 2 نئے کیمپس بنائے ہیں انہوں نے جو انڈسٹریل زون کے باہر ہیں، اس میں ایک ان کا مورے پارک کیمپس ہے اور ایک بوٹنے کیمپس ہے جو بالکل نیو ابھی انہوں نے جو ہے نا اسٹیبلش کیے ہیں۔ ٹوٹل اس کے 5 کیمپس ہیں آسٹریلیا کے اندر، جو کہ سارے جو ہے نا وہ سڈنی کے سراؤنڈنگ میں ہی ہیں۔ 3 اس کے جو ہیں وہ مین سی بی ڈی کے اندر ہیں، اور 2 جو ہیں وہ تھوڑا سا سی بی ڈی سے کہہ لیں کہ آپ آدھے گھنٹے گھنٹے کی ڈرائیو کے اوپر ہیں۔ عظیم صاحب، جیسے آپ نے بتایا کہ 50 سالہ یونیورسٹی ہے اور اس نے بڑے کم ٹائم کے اندر اپنے آپ کو بہت زیادہ گروم کیا ہے، تو اس کی رینکنگ کیا ہے آسٹریلیا میں بھی اور انٹرنیشنلی بھی؟ جی، اگر اس کی رینکنگ کی بات کریں تو میں پرسنلی اس یونیورسٹی سے بڑا امپریس ہوا ہوں کہ 50 سال کے اندر اس نے اپنا اتنا نام بنایا ہے، اور آسٹریلیا میں یہ جو کیو ایس کی رینکنگ ہے اس کے مطابق اٹ از ایٹ نمبر 9th نمبر پہ یونیورسٹی ہے کیو ایس رینکنگ کے مطابق۔ اور اگر ہم اس کی کیو ایس رینکنگ کی، ہم اس کی گلوبل اگر رینکنگ چیک کریں تو یہ 150 کے اندر آتی ہے، یعنی کہ جو 150 یونیورسٹیز ہیں دنیا کی اس میں یہ فال کرتی ہے، جو کہ ہائیلی امپریسو رینکنگ سمجھتا ہوں میں کہ 50 سال کے اندر۔ اس کے علاوہ اگر ہم ٹائمز ہائر ایجوکیشن کی رینکنگ چیک کریں تو ٹاپ 200 یونیورسٹیز جو گلوبلی ہیں اس کے اندر فال کرتی ہے، اس میں اس کا 194 اس کا رینک ہے۔ اور اس کے علاوہ ٹائمز ہائر ایجوکیشن کی جو آپ کہہ لیں کہ نیشن وائز جو رینکنگ ہے، اس میں آسٹریلیا میں اس کی 11th رینکنگ ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ اس کو 7 کیٹیگریز کے اندر جو ہے نا وہ 5-star ایکسلنس ملا ہے کیو ایس رینکنگ کی طرف سے،
चूंकि 5 स्टार जो है वो हाईली कह लें कि आप एक अवार्ड है जो कि एक्सट्रीम लेवल का अवार्ड है, और वो इसको ग्रांट है 7 कैटेगरी में, यानी कि इसकी जो एम्प्लॉयबिलिटी रेट है उसके अंदर भी इसको 5 स्टार मिला हुआ है, इसकी जो स्टूडेंट सेटिस्फेक्शन है उसमें भी इसको 5 स्टार मिला है, रिसर्च के अंदर 5 स्टार मिला हुआ है, इसी तरह टोटल 7 कैटेगरी है जिसके अंदर इसको 5 स्टार अवार्ड मिला हुआ है। इसके अलावा जैसे मैंने पहले भी अर्ज किया, हाईएस्ट परफॉर्मिंग यूनिवर्सिटी इन ऑस्ट्रेलिया अंडर 50 ईयर्स ऑफ एज, यानी कि 98 में ये यूनिवर्सिटी बनी है, 1988 के अंदर, और अब आप देखें तकरीबन कोई 32 ईयर्स बनते हैं अगर हम इसका इसका ट्रैक चेक करें तो, और इसकी जो परफॉर्मेंस रही है वो हाईएस्ट रही है इस टेन्योर के अंदर, जिसकी वजह से ये जो क्यूएस की एक रैंकिंग आती है टॉप 50 यूनिवर्सिटीज अंडर 50, जिनको बने हुए भी कम अर्सा हुआ है, 50 साल से कम हुए हैं, उसमें ये जो टेबल को जो है ना वो लीड करती रही है 4 से 5 साल। और उसके बाद उसके अलावा जो इसकी एम्प्लॉयबिलिटी जो ग्रेजुएट रेट है जो, उसने मुझे बहुत ज़्यादा इंप्रेस किया कि एक यूनिवर्सिटी ऑस्ट्रेलिया के अंदर 9th रैंक में है क्यूएस रैंकिंग के मुताबिक, लेकिन उसका जो एम्प्लॉयबिलिटी ग्रेजुएट रेट है वो 6th नंबर पर है, यानी कि यूनिवर्सिटी ऑफ एडिलेड और यूनिवर्सिटी ऑफ जो न्यू साउथ वेल्स है उससे भी ज़्यादा इसका एम्प्लॉयबिलिटी ग्रेजुएट रेट है। इसके साथ साथ इसकी जो 3 सब्जेक्ट्स ऐसे हैं, लॉ है, कंप्यूटर साइंस है, और इसका जो एजुकेशन है वो दुनिया में 7th नंबर पर है। तो अगर हम इसकी ओवरऑल रैंकिंग को समराइज करें तो मैं समझता हूँ हाईली इंप्रेसिव यूनिवर्सिटी, इतने कम अरसे में इतना ना नाम बनाया उसने, और इतना, और यही वजह है कि यूटीएस जो है वो पाकिस्तान में अमंग पाकिस्तानी स्टूडेंट्स और इंडियन स्टूडेंट्स जो है वो काफ़ी फेमस है। जैसे हमने प्रीवियसली देखा यूनिवर्सिटीज़ के अंदर के एडमिशन क्राइटेरिया हर यूनिवर्सिटी का डिफरेंट डिफरेंट है, इनटेक्स उनकी डिफरेंट है, तो यूटीएस की एडमिशन रिक्वायरमेंट्स क्या है, इसकी कितनी साल में इनटेक्स हैं और इसका एप्लीकेशन जो प्रोसीजर है वो किस तरह से है? जुनेद, जो यूटीएस यूनिवर्सिटी है इसके साल में 3 इनटेक्स हैं, 1 जुलाई है, मार्च है और नवंबर, जो कि नॉर्मली ऑस्ट्रेलिया में 3 इनटेक्स होते हैं, और जिस भी इनटेक में आपने जाना है उससे आपने एटलीस्ट 2 से 3 माह पहले आपने जो है ना अपना वो प्रोसेस शुरू करवाना है। अगर तो आप डायरेक्ट एडमिशन लेना चाह रहे हैं अंडर ग्रेड का, उसके लिए आपको 75 से 85% मार्क्स चाहिए इक्विवेलेंट टू योर, यानी कि इसके इक्विवेलेंट आपके पास ग्रेड्स होने चाहिए, जीपी होना चाहिए अगर आपका बैकग्राउंड ए लेवल्स का है, या अगर आपका बैकग्राउंड जो है ना वो ए पीज का है, यानी कि 80 से 85% तक आपके पास परसेंटेज होनी चाहिए, ट्रिपल ए या आपका डबल ए बी बनेगा अगर आप ए लेवल से हैं। इसके साथ साथ आपको 6.5 IELTS चाहिए ओवरऑल, नो बैंड लेस देन 6.0, ये है जो रिक्वायरमेंट है डायरेक्ट एडमिशन की। अगर हम मास्टर्स की बात करें तो मास्टर्स में 2.7 जो GPA है आपका, जो 16 साल की जो आपकी एजुकेशन है, जो कि 4 साल की आपकी ऑनर्स डिग्री है, उसमें जो आपका 2.75 GPA है प्लस, उसके ऊपर जो है ना आपको एडमिशन ग्रांट होता है। अगर आपका GPA इससे कम है फिर उसको केस टू केस बेसिस के ऊपर देखना पड़ता है, यूनिवर्सिटी उसको असेस करती है कि इसको हम आइदर ले सकते हैं कि नहीं ले सकते, या हम इसको थ्रू जो PGD प्रोग्राम है उनका पोस्ट ग्रेजुएट डिप्लोमा उसके थ्रू भी वो एडमिशन दे देते हैं। और मास्टर्स के लिए यहाँ पे गुड न्यूज़ ये है कि विदाउट IELTS आप लोग जो है ना एडमिशन ले सकते हैं। इफ़ यू आर स्टूडेंट फ्रॉम पाकिस्तान और इंडिया और आपकी जो डिग्री है वो 4 ईयर्स ऑनर्स डिग्री है, और आपके पास लास्ट 3 से 4 साल के अंदर आपने वो डिग्री ली है, बल्कि 5 साल में भी अगर आपने डिग्री ली है वो वाली, तो आप जो है वो UTS में विदाउट IELTS जो है ना वो एडमिशन ले सकते हैं। अगर आपकी डिग्री 5 साल से ज़्यादा हो चुकी है उसमें भी केस टू केस पे असेसमेंट लेनी पड़ती है। ये तो होगी बात जुनेद जो डायरेक्ट एडमिशन है। अच्छा, इसमें आपका एक क्वेश्चन था कि एप्लीकेशन कैसे राउट करनी है, तो एप्लीकेशन जुनेद 2 ही प्रोसीजर है, डायरेक्ट एप्लीकेशन और थ्रू एजेंट। UTS अनफॉर्चुनेटली डायरेक्ट एप्लीकेशन नहीं लेती, अगर आप अप्लाई कर भी देती हैं तो आपको किसी ना किसी एजेंट के पास जो है ना वो रेफर कर देती हैं कि आप इनके पास अपना प्रोसेस करवाएं, क्योंकि इसका जो एक प्रोसेस है GTE का, जेन्युइन टेम्पररी एंट्री जो आपने पास करनी होती है वो बड़ा कॉम्प्लिकेटेड है, उसमें जो है ना एजेंट की वेरिफिकेशन सही होती हैं, तो आपको बेहतर यही है कि आप स्टार्टिंग में जो है ना वो थ्रू एजेंट जो है ना अपनी एप्लीकेशन लॉगिन करवाए। आप हमसे रब्ता कर सकते हैं या किसी भी एजेंट से रब्ता कर सकते हैं जो आपके सराउंडिंग में अवेलेबल हैं, जो ऑथेंटिक है। अच्छा, उसके बाद बात करते हैं कि इसके जो इनडायरेक्ट एडमिशन हैं, जैसे पाथवेज हैं, अगर किसी के परसेंटेज लो है, किसी के पास इतने ग्रेड्स नहीं है, तो उसके लिए इनका एक जो है कैंपस है उसका नाम है UTS इन सर्च, जो कि पाथवेज प्रोवाइडर, यानी कि अगर आपके पास अंडरग्रेड आपने आपने एडमिशन लेना है अंडरग्रेड में और आपका जो GPA है, यानी कि आपकी जो हाई स्कूल की जो परसेंटेज है वो इतनी नहीं है कि आप क्वालिफाई कर सकें डायरेक्ट एडमिशन के लिए, तो आप थ्रू जाते हैं इन सर्च। वो पाथवे होता है 1 ईयर का या 2 सेमेस्टर्स का, उसमें आपने
कुछ बेसिक्स पढ़नी होती हैं, और प्लस आप उसमें आपको आइट्स भी कम रिक्वायर्ड होता है, यानी कि आप 5.56 के ऊपर भी उसमें जा सकते हैं, एक साल वहाँ पढ़ेंगे फिर आप आ जाएंगे मेन कैंपस के अंदर। तो इनडायरेक्ट भी एडमिशन जो है ना वो अवेलेबल है। तो जहाँ तक बात है इनकी एवरेज कॉस्ट की, जैसे आपने बताया कि एक बड़ी आउटस्टैंडिंग यूनिवर्सिटी है, हमने देखा कि जो लास्ट हमने यूनिवर्सिटीज डिस्कस की हैं उनकी एवरेज कॉस्ट काफ़ी हाई है, क्योंकि वो ग्रुप ऑफ एट के मेंबर भी थे और काफ़ी ज़्यादा उनकी जो रिसर्च इंटेंसिटी बहुत ज़्यादा थी। तो अगर हम यूटीएस की बात करें तो इसकी एवरेज कॉस्ट कहाँ तक रैंक करती है? जिन्हें जो यूटीएस की एवरेज फीस है वो भी स्टार्टिंग तकरीबन 40,000 से होती है, 40,000 से तकरीबन स्टार्ट होती है, 42,000 से स्टार्ट होती है, एंड इट गोज अप टू 76,000, डिपेंड करता है आपने डिग्री कौन सी चूज की है। 40 से 42,000 जो है ना इसकी अंडर ग्रेड की फीस है पर एनम। इसी तरह जो इसकी मास्टर्स की फीस है वो भी तकरीबन 40 से 45,000 फीस है पर एनम। अब यहाँ पर जो मेन कंसर्न होता है स्टूडेंट्स का वो होता है स्कॉलरशिप्स का, कि क्या इतनी फीस है तो क्या स्कॉलरशिप ग्रांट करेंगे। तो गुड न्यूज़ इज़ कि अगर आप हमारे थ्रू अप्लाई करते हैं तो हम 25% का जो स्ट्रेट वे स्कॉलरशिप है, एक तो वो आपको मिल जाएगा, तकरीबन वो 10 से 12 हज़ार डॉलर का बनता है जो आपको स्ट्रेट वे हम नॉमिनेट करके देंगे। और इसके अलावा भी इसमें काफ़ी स्कॉलरशिप्स अवेलेबल हैं, उसके लिए फिर चेक करना पड़ता है केस टू केस के आप क्या उसमें क्वालिफाई करते हैं कि नहीं करते। उसके लिए आपको काफ़ी हाई प्रोफाइल चाहिए होती है, अगर आप इफ़ यू आर लुकिंग फॉर फुली फंडेड स्कॉलरशिप्स, या अगर आप इससे ज़्यादा की स्कॉलरशिप चाह रहे हैं तो उसके लिए आपको फिर जो मेरिट उनका मेरिट बेस्ड स्कॉलरशिप है उसमें जाके जो है ना वो कम्पीट करना पड़ेगा। लेकिन अगर आप हमारे थ्रू अप्लाई करते हैं तो 25% का स्ट्रेट वे जो स्कॉलरशिप है वो आपको हम कंफर्म जो है ना वो आपको लेके दे सकते हैं। अजीम भाई, यहाँ पे एक चीज़ है कि ऑन कैंपस अकोमोडेशन, काफ़ी सारे स्टूडेंट्स हमसे पूछते हैं कि ऑन कैंपस अकोमोडेशन अवेलेबल होती है यूनिवर्सिटीज में, ज़्यादातर सब में होती है, तो क्या यूटीएस भी हमें ऑफर करता है कि हम ऑन कैंपस स्टे कर सकें? जी जुनेद, बिल्कुल यूटीएस जो है ना वो अलाउ भी करता है और बल्कि ऑफर भी करता है जिनकी ऑन कैंपस अकोमोडेशन है, और वो हाईली इक्विप्ड भी है और जितनी भी जो आप कह लें कि फैसिलिटीज़ रिक्वायर्ड होती हैं स्टूडेंट्स को उसके मुताबिक है। उसकी जो कॉस्ट है तकरीबन कोई 300 to 400 डॉलर्स पर वीक आती है, वो वेरी करता है आपने किस तरह की जो अकोमोडेशन ली है, 1 बेड लिया, 2 बेड लिया, या आपने स्टूडियो अपार्टमेंट लिया है तो, या शेयरिंग में लिया है, उसमें कम भी आ जाती है कॉस्ट। और इस क्योंकि ये यूनिवर्सिटी जो है वो CBD के अंदर है, इसके कैंपस सारे CBD के अंदर हैं, तो आपको ऑफ कैंपस भी जो है ना वो काफ़ी अच्छी आप कह लें कि मिल जाती हैं ऑफर्स, और वहाँ पर भी आप जो है ना वो अराउंड 150-100 पर वीक भी जो है ना वहाँ पर आप ले सकते हैं अगर आप ऑफ कैंपस में जाएं तो। अब अजीम साहब, मेरा बड़ा इंटरेस्टिंग पार्ट आ गया है यहाँ पे क्वेश्चन का, कि जो फेमस एलुमनाइज हैं इनकी इस यूनिवर्सिटी के, उनके आपको पता है कि ये तो वैसे ही एक एसेट भी है यूनिवर्सिटी का और इसी से यूनिवर्सिटी की पहचान भी बनती है, तो ये इनके फेमस एलुमनाइज कहाँ कहाँ पर हैं? जुनेद, हमने जितनी भी यूनिवर्सिटीज अभी तक हमने डिस्कस की हैं ऑस्ट्रेलिया के अंदर, हमने देखा है कि तकरीबन तमाम यूनिवर्सिटीज़ का जो एलुमनाइज का एक कहते हैं नेटवर्क है वो बड़ा स्ट्रॉन्ग है। उसी तरह UTS चूंकि अभी इतनी पुरानी यूनिवर्सिटी नहीं है, इट्स स्टिल अंडर 50, यानी कि अभी इसको 50 साल नहीं हुए बने हुए, तो उसके बावजूद इसकी जो जो एलुमनाइज है वो काफ़ी स्ट्रॉन्ग है। तानिया बिलसिक जो फॉर्मर प्रीमियर थी न्यू साउथ वेल्स की, वो भी UTS से ग्रेजुएट थी। मॉरिस लीमा बहुत फेमस एक आप कह लें कि वियतनामीज एक्ट्रेस हैं, वो भी ऑस्ट्रेलिया से ही जो है ना वो UTS से पढ़ी हुई हैं। उसके अलावा सोनिया क्रूगर जो कि डिप्टी लॉर्ड मेयर रही हैं सिडनी की, वो भी UTS ग्रेजुएट हैं। हेनरी सिनेफ बहुत फेमस जो है ना ये न्यूज़ एंकर हैं CNN के, शायद आपने सुना भी होगा उनको, और वो भी जो है ना वो UTS से ग्रेजुएट हैं। तो हमने देखा है कि इतने कम अरसे में, यानी कि अभी स्टिल 32 ईयर्स की यूनिवर्सिटी को बने हुए हैं, उसके बावजूद उसका जो एलुमनाई नेटवर्क है वो काफ़ी स्ट्रॉन्ग है और मज़ीद अभी स्ट्रॉन्ग हो रहा है। एंड द लास्ट थिंग इज कि इनकी एफिलिएशंस, जैसे आपने बताया कि अंडर 50 है, तो इनके एफिलिएशंस भी क्या उस तरह से ही उतनी ही स्ट्रॉन्ग है? बिल्कुल जी, इनकी जो एफिलिएशंस, जैसे ऑस्ट्रेलियन टेक्नोलॉजी नेटवर्क है, बड़ी फेमस एक सोसाइटी है, उसकी मेंबर है ये, और इसी तरह एसोसिएशन ऑफ साउथ ईस्टर्न एशियन इंस्टीट्यूट ऑफ हायर लर्निंग, बहुत फेमस एक आप कह लें कि ऑर्गेनाइजेशन है, उसकी मेंबर है, और उसी तरह जो कॉमनवेल्थ यूनिवर्सिटीज़ की एसोसिएशन है, जिसमें UK की यूनिवर्सिटीज़ भी आती हैं, ऑस्ट्रेलिया की भी आती हैं, उसकी भी ये मेंबर है। तो जो इसकी जो आप कह लें कि नेटवर्क है, जो इसकी जो आप कह लें कि मेंबरशिप्स हैं, वो भी काफ़ी स्ट्रॉन्ग है। और अगर हम ओवरऑल इसको समराइज करें इस यूनिवर्सिटी को, तो मैं तो हाईली इंप्रेस्ड हूँ इस यूनिवर्सिटी से कि इन अ शॉर्ट स्पैन ऑफ टाइम उन्होंने अपना इतना जो है ना वो रैंकिंग अपनी जो है ना वो ग्रूम की है, और टॉप 150 के अंदर ग्लोबली आना इट्स नॉट अ ईजी टास्क।
जी तो व्यूवर्स, ये थी हमारी आज की वीडियो जिसमें हमने आपको बताया यूटीएस के बारे में, जो कि एक बहुत फेमस यूनिवर्सिटी है अमंग पाकिस्तानी एंड इंडियन स्टूडेंट्स भी, और यूटीएस का एक नाम है, और आप देख सकते हैं कि अंडर 50 इयर्स ऑफ एज के अंदर उसने कितना ज्यादा नाम कमा लिया है अपना ऑस्ट्रेलिया के अंदर भी और ग्लोबली भी। ऐसे ही तो अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई है, ऐसा लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा, और जितना हो सके अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा। और अगर आप भी चाहते हैं यूटीएस में एडमिशन लेना, तो जल्दी जल्दी अपने डॉक्यूमेंट सेंड करें हमारे दिए गए नंबर्स के ऊपर। आप हमसे अपनी क्वेरीज के बारे में पूछ सकते हैं और हमें ईमेल कर सकते हैं अपने डॉक्यूमेंट्स, अगर आप भी यहाँ पर एडमिशन लेना चाहते हैं। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग आर वीडियो। अल्लाह हाफिज। अल्लाह हाफिज।